أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين فاطر السماوات والأرضين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد نماز گزاران عزیز سلسلہ بحث تفسیر نماز اور چونکہ مقدمہ نماز اذان ہے تو اذان پر گفتگو ہو رہی ہے کل ہم نے اذان کے دو حصے تکبیر اور وحدانیت خداوند عالم کی گواہی اشہد ان لا الہ الا اللہ تک بحث کیا اور اس تفسیر کو ہم مولا امام حسین کی روایت کے ذیل میں جس کو اپنے والد بزرگوار سے نقل کر رہے تھے۔ بہرحال بات اذان کی ہے تو میں بتا دوں کہ اذان کہنے کی اتنی اہمیت اور فضیلت بیان کی گئی ہے روایتوں میں کہ پیغمبر فرماتے ہیں اگر لوگوں کو تین چیزوں کے ثواب کے بارے میں، اس کی اہمیت اور فضیلت کے بارے میں معلوم ہو جاتا، فضیلت کے ثواب کا علم ہوتا تو لوگ جو ہے قرعہ کشی کرنے پر مجبور ہو جاتے تاکہ اس ثواب کو حاصل کریں۔ سب سے پہلا پیغمبر فرماتے ہیں کہ اگر لوگ یہ جان لیتے کہ اذان کہنے میں، اذان دینے میں کتنا ثواب ہے تو اتنی بھیڑ اکٹھا ہو جاتی کہ آخر کار لوگوں کو قرعہ کشی کرنا پڑتا تھا، جس کا نام آتا وہی اذان دیتا، ہے نا، اتنی زیادہ فضیلت ہے اذان کہنے کی۔ اور اذان کا احترام بھی لازمی ہے، بات آ گئی ہے تو عرض کر دوں۔ چوتھے امام فرماتے ہیں کہ اذان کا احترام اس لیے بھی ضروری ہے ہمارے ماننے والوں کے لیے کہ یہ اذان در حقیقت میرے بابا کی جیت کے نقارے ہیں، ہے نا۔ اذان امام حسین کی جیت کا اعلان ہے، کربلا ہی نے تو اذان کو بچایا ہے، علی اکبر کی اذان ہی نے تو اذانوں کو آج آبرو دی ہے اور آج انسان سر اٹھا کے اذان کہہ رہا ہے۔ تو پہلی چیز پیغمبر فرماتے ہیں کہ اگر لوگوں کو اس بات کا علم ہو جاتا کہ اذان کہنے میں کتنی فضیلت ہے تو لوگ جھگڑا کرتے کرتے قرعہ کشی کرنے پر مجبور ہو جاتے۔ دوسرا پیغمبر فرماتے ہیں کہ اگر لوگوں کو اس بات کا علم ہو جاتا کہ پہلی صف میں کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کی کیا اہمیت ہے تو اتنے زیادہ لوگ ہو جاتے کہ پہلی صف میں کھڑے ہونے کے لیے بھی قرعہ کشی کرنی پڑتی۔ اب یہ قرعہ کشی ایک اہمیت کے لیے بیان کیا گیا ہے، ورنہ جو طریقہ ہونا چاہیے تھا اس طریقے کو لوگ اپناتے۔ اور ایک اس سے بھی عجیب حدیث ہے پیغمبر اسلام کی پہلی صف میں کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کے ثواب کے بارے میں۔ پیغمبر فرماتے ہیں کہ جو انسان پہلی صف میں کھڑے ہو کر نماز پڑھتا ہے بنسبت دوسری صفوں میں کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کے، اتنا ہی فرق ہے جتنا میری اور امت کی نماز میں فرق ہے۔ اللہ، ہے نا، کتنا عظیم ثواب ہے۔ تو یہ دو باتیں ہیں۔ اور تیسری بات صدقے کے حوالے سے ہے جو ہمارا بہرحال موضوع نہیں ہے، لیکن صدقہ دینے کے حوالے سے بھی ہے کہ اگر لوگ صدقے کی فضیلت کو جان لیتے تو اگر کوئی مستحق نہ ملتا تو مستحق کو ڈھونڈنے کے لیے قرعہ کشی کرنی پڑتی۔ بہرحال اب آئیے رسالت کی گواہی سے شروع کرتے ہیں کہ دو بار اللہ کے رسول کی رسالت کی گواہی دی جاتی ہے، اشہد ان محمد رسول اللہ، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ مولا متقیان سے امام حسین نقل کرتے ہیں کہ اس کا مطلب پہلی بار اشہد ان محمد رسول اللہ کا مطلب یہ ہے کہ صرف رسول اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں، اللہ کے بھیجے ہوئے رسول، پہلی مرتبہ کا اقرار ہے۔ یعنی انسان کو اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ یہ لوگوں کے بنائے ہوئے نہیں ہیں، انسانوں کے بنائے ہوئے نہیں ہیں، جو بعض ہمارے برادران کہتے ہیں رسول ہم جیسا ہے، ہم جیسے ہی وہ بھی انسان ہیں،
उनका ये जवाब है दर हकीकत। तो हमें एतराफ उनके हम जैसे होने का नहीं है, बल्कि वो अल्लाह के भेजे हुए रसूल और नबी हैं। दूसरा मतलब, दूसरी मरतबा तकबीर इसका रिसालत की गवाही का मतलब ये है कि वही तमाम इंसानों का, अव्वलीन और आखरीन का, यानी जितनी मखलूकात हैं और मखलूकात में भी स्पेशली जितने इंसान आदम से लेकर क़यामत तक आएंगे, उन सब का सैयदो सरदार रसूल है, यानी सब का हेड तमाम अनबिया से भी अफजल है, तमाम इंसानों से भी अफजल है। तो दूसरी मर्तबा गवाही जो देता है कि अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, यानी मैं इस बात का इकरार करता हूँ कि अव्वलीन और आखरीन के लिए सरदार हैं, लीडर हैं हमारे आखरी रसूल। अच्छा, अब खुदा की गवाही ला इलाहा इल्लल्लाह की, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह की, फिर अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, इन दो गवाही को किस लिए रखा गया है? एक आलिम दीन बयान करते हैं कि इस्लाम के अक्सर उमूर में दो गवाहों की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप किसी को कर्ज़ा भी दे रहे हैं तो दो लोगों को गवाह रखें, ताकि कोई हादसा पेश आया तो उनके गवाह रहें, आपका कर्ज आपको वापस मिल जाए। बहुत मरतबा ऐसा होता है कि इंसान दोस्ती में दे देता है, अब उसका इंतकाल होता है या आगे वाला बहक जाता है, तो फिर वो पैसा उसे मिलता नहीं है। उसकी वजह क्या है? हम दे देते हैं मसलन दोस्ती के ऊपर, भरोसे के ऊपर, कोई लिखाई पढ़ाई नहीं होती तो आगे वाला गलत फ़ायदा भी उठा सकता है। तो ये कुरान की आयत है बाकायदा तौर पर कि अगर कर्ज दिया करो तो उसे लिखा करो गवाहों के साथ, है ना। तो बहरहाल इसी तरीके से गवाहों की बहुत जगह ज़रूरत है। तो ये हमारे ईमान की गवाही के लिए है, परवरदिगार मेरे ईमान का गवाह तू रहना, या रसूलल्लाह आप हमारे ईमान के गवाह रहना। ये दो गवाह है ना, दोनों की ये गवाही पीछे पीछे और साथ साथ अलामत है इस बात की कि इंसान के मोमिन होने की गवाही इनके ज़रिए से ली जाती है। और उसके बाद अशहदु अन्ना अलियन वलीउल्लाह। अब मैं एक बात यहाँ बता दूँ कि जिस तरीके से रसूल के ऊपर अजान की वही हुई, जो रसूल को जिब्राइल ने तालीम दी, उसमें अशहदु अन्ना अलियन वलीउल्लाह नहीं था, सही। लेकिन क्या रसूल की सीरत हमारे लिए हुज्जत है? रसूल के हयात बाबरकत में जनाब सलमान फारसी ने अशहदु अन्ना अलियन वलीउल्लाह कहा तो रसूल ये सुनकर खामोश हो गए। ना फ़कत ये कि खामोश हो गए, और सलमान की उन्होंने तशवीक भी की कि सलमान तुमने बेहतरीन कलमे को जारी किया है। तो इस एतबार से हम अजान में इसको जोड़ते हैं, सही। अशहदु अन्ना अलियन वलीउल्लाह बहुत ही अजीब बात है, यानी हम मौलाए कायनात की विलायत की गवाही देते हैं। और आज ये अजान में अशहदु अन्ना अलियन वलीउल्लाह हमारे लिए इसलिए भी ज़रूरी है कि हमारी पहचान, यानी जिस अजान में भी ये गवाही दी जाती है मौलाए कायनात की, तो ये तय है कि यहाँ शियों की अजान हो रही है, सही। अब यह हमारा शुआर बन चुका है, हमारी अलामत बन चुकी है, हमारी पहचान बन चुकी है, तो ज़रूरी है। और अल्लामा मजलिसी बेहतरीन एक बात कहते हैं कि अशहदु अन्ना अलियन वलीउल्लाह से मुराद विलायत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, कि मैं गवाही देता हूँ मौलाए कायनात की विलायत की। उसके बाद ये जोड़ते हैं कि हय्या अलस्सला जो हम कहते हैं, तो मौलाए कायनात ने एक दूसरे मकाम पर कहा है कि अना सलातुल मोमिनीन, मौलाए मुत्तकियान बयान करते हैं कि मैं ही मोमिनीन की नमाज हूँ, है ना। तो अब इन दोनों को जोड़कर हम ये नतीजा निकाल सकते हैं कि नमाज की कबूलियत की शर्त विलायत अमीरुल मोमिनीन है, यानी वही नमाज है ना आपको मेराज पर ले जाती है जो मौलाए कायनात की विलायत के इकरार के साथ हो। तो अब मैं एक आयतुल्ला जवाद तबरीजी मरहूम रहमतुल्लाह अलैह, हमने उनको देखा है आंखों से, बहरहाल
तो उनका एक बेहतरीन जवाब है, किसी ने सवाल किया था उनसे कि तशहुद में अलियन वलियुल्लाह कहना कैसा है, क्या हम इसे जुज करार दे सकते हैं या नहीं, द पार्ट ऑफ तशहुद करार दे सकते हैं या नहीं। तो उन्होंने जवाब दिया कि तुम इस बात पर क्यों अड़ रहे हो और झगड़ रहे हो कि हम इसे तशहुद का जुज करार दें, है ना, जबकि अलियन वलियुल्ला इतनी मुहिम चीज है कि पूरी नमाज विलायत का जुज है ना, पूरी नमाज ही विलायत का जुज है, अली की विलायत के इकरार के बगैर नमाज नमाज नहीं है, तो तुम तशहुद के मसले को क्यों। वैसे ही सल्लु कमा रअयतुमूनी उसल्ली, पैगंबर की रिवायत है कि तुम वैसे ही नमाज पढ़ो जैसे मैं नमाज पढ़ता हूँ, मैं नमाज की तालीम तुम्हें दे रहा हूँ। तो हमें नमाज रसूल ने जैसी तालीम दी है वैसी, अब ये छोटी छोटी बात पर झगड़ना झगड़ा करने की जरूरत नहीं है। तो हय्या अलस्सलाह यानी नमाज की तरफ जो बुलाया जा रहा है, तो ये दर हकीकत विलायत अमीरुल मोमिनीन की तरफ ही बुलाया जा रहा है। हय्या अलल फलाह यानी फलाहो बहबूदी और राह नजात जो है ये भी उन्हीं लोगों के लिए है जो मौलाए कायनात की विलायत का इकरार करते हैं। हय्या अलल फलाह यानी तुम लोग आ जाओ नजात की तरफ, फलाह यानी नजात है, बहबूदी है, और हय्या अलल फलाह का मतलब है खुदा की तरफ दावत देता है मुअज्जिन, तो तुम भी लब्बैक कहो, यानी अगर तुम कामयाबी चाहते हो तो मुअज्जिन की आवाज़ पर लब्बैक कहो, नमाज के लिए हाजिर हो जाओ। और हय्या अला खैरिल अमल ये भी ऐसे ही है, यानी क्या ये हजरत बिलाल ने जब मौलाए कायनात को गदीर में पैगंबर इस्लाम के हुक्म से एक जगह सबको जमा करना था, विलायत के ऐलान के वक्त हजरत बिलाल ने जब लोगों को जमा किया तो यही कहकर जमा किया कि हय्या अला खैरिल अमल, बेहतरीन अमल की तरफ आ जाओ। सब लोग जमा हो गए तो पता चला कि रसूल मौलाए कायनात की विलायत का ऐलान कर रहे हैं। सही, नमाज बेहतरीन अमल है उस वक्त जब मौलाए कायनात की विलायत के इकरार के साथ हो। अब अजान और इकामत में तकरीबन सब एक जैसे अल्फाज हैं, तो इकामत में सिर्फ कद कामतिस सलाह का इजाफा हो रहा है, तो ये इसका मतलब क्या है, कद कामतिस सला यानी अगर ज़ाहरी तर्जुमा हम देखेंगे तो अब बतहकीक नमाज बरपा हो चुकी है, यानी नमाज के लिए खड़े हो जाओ। तो ये इकामत और क़ियामत ये सारी चीज़ें, जैसे क़ियाम नमाज में जो क़ियाम की शर्त है, ये एक ही रूट वर्ड से लिए गए हैं, इन सब का रेशा इन सब का मसदर एक ही है, एक ही रूट वर्ड से, इसके मतलब असल मतलब है खड़े होने के, लिहाजा क़ियामत को भी क़ियामत क्यों कहा जाता है, क़ियामत के दिन हिसाब किताब के मौके पर किसी को बैठने की इजाज़त नहीं है, है ना, क़ियामत का मतलब यही है किसी को बैठने की इजाज़त नहीं है। 50 मंजिलें होंगी कब्र से लेके मरने के बाद से लेके हिसाब किताब तक, 50 मंजिलें, और हर मंजिल में 1000 साल इंसान को गुजारना पड़ता है, आसान नहीं है। आज 2 मिनट तकरीर लंबी हो जाती है, 2 मिनट नमाज लेट होती है तो लोग जो है पीछे पड़ जाते हैं, इतराज़ होता है, लेकिन उनको एहसास होना चाहिए कि 1000 साल हमें सफ़ों में खड़े होना पड़ता है, बैठने की इजाज़त भी नहीं होगी। तो बहरहाल कद कामतिस सला यानी इंसान पूरे तरीके से अब ये कह दे कि मैंने अब पूरी दुनिया को ठुकरा दिया है, नमाज बरपा हो गई है, तो अब मैं बिल्कुल नमाज के लिए तैयार हूँ, आमादा हूँ। फिर उसके बाद ला इलाहा इल्लल्लाह 2 मरतबा यानी इबादत के लिए खड़े होते वक्त इंसान को इस बात का लिहाज करना है कि अब मैं इबादत के लिए खड़ा हो रहा हूँ तो नमाज सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए नमाज पढ़ूंगा। ये इंसान का बहुत बड़ा कमाल है। पैगंबर इस्लाम ने अपने सहाबा से सवाल किया, तुम में कौन है जो 2 रकात टोटल अल्लाह के लिए नमाज पढ़े, तो कोई सहाबी किसी सहाबी में मजाल नहीं थी, लेकिन हर एक के बस की बात नहीं है
एक मिनट के लिए ही सही, दो मिनट के लिए ही सही, इंसान का जहन भटकता है। सद दर सद अल्लाह के लिए नमाज पढ़ना इंसान के बस की बात नहीं है, सिवाय मौलाए कायनात के कोई और उठ खड़ा नहीं हुआ जो अल्लाह के लिए नमाज अदा कर सके, है ना। तो इंसान को बहरहाल ला इलाहा इल्लल्लाह जो सबसे आखिर में भी कह रहा है, तो इसका मतलब यह है कि मैं सिर्फ और सिर्फ इबादत करूंगा अल्लाह की, उसी को लायक इबादत समझते हुए। बहरहाल हर एक की अजान में फर्क है ना, अल्फाज वगैरह सब एक होते हैं, लेकिन अजान के मफाहिम और मकासिद अलग अलग होते हैं। खुलासा कलाम यह है कि अल्लामा इकबाल एक बेहतरीन शेर जो मशहूर है आप बारहा सुनते रहते हैं, अल्फाज व मानी में तफावत नहीं लेकिन मुल्ला की अजा और है मुजाहिद की अजा और, है ना। तो मुल्ला अजान देता है लोगों को जमा करने के लिए, मुजाहिद अजान देता है लोगों में इनकलाब बरपा करने के लिए। अल्फाज दोनों एक ही इस्तेमाल करते हैं लेकिन बड़ा फर्क पाया जाता है। तो बहरहाल ये मुख्तसर सी शरह और मानी अजान की थी जो हमने आपकी खिदमत में बयान किया। खुदा की बारगाह में दुआ है कि खुदा बंदे आलम हम सब को मानी और मफाहिम में अजान और इकामत और नमाज समझकर सही अंदाज में सही मानों में नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد